तो आज के वीडियो में है मीशो का एक और प्रोडक्ट जो कि है फर फैब्रिक, और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में है और बहुत ही बेस्ट प्राइस में मुझे मिला है। साइज़ देख करके बिल्कुल मज़ा आ जाने वाला है आप लोगों को। 5.5 फीट का इसका पूरा लेंथ है और 3 फीट की इसकी विड्थ आई है। बहुत ही बेस्ट क्वालिटी में आया है। फोटो शूट के लिए, वीडियो शूट के लिए, बैकग्राउंड में लगाने के लिए बहुत ही बेस्ट आइटम रहता है। तो फटाफट जाना फॉलो करके डीएम कर देना कमेंट में, ताकि मैं आप लोगों को सबको लिंक प्रोवाइड करा सकूं। और ऐसे और अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए और ऑनेस्ट रिव्यूज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।